जिला मुख्यालय से लगभग 20 किलोमीटर की दूरी पर स्थित विकासखंड मरवाड़ा की ग्राम पंचायत रजौला, जहां पर लगभग 150 से 200 घर सरकारी भूमि पर कच्चा मकान बनाकर 30 से 40 वर्षों से रह रहे हैं। यहाँ विगत दिनों पूर्व अत्यधिक बारिश के कारण कई ग्रामीणों के घर ढह गए। वहीं ग्रामीणों ने बताया कि ग्राम पंचायत रजौला में प्रधानमंत्री आवास योजना भी आई, किन्तु उसका फायदा अभी तक किसी भी ग्रामीण जन को नहीं हुआ। पंचायत ने इस योजना का किसी को भी लाभ नहीं दिया, जिससे ग्रामीण उक्त समस्या शासकीय भूमि पर पट्टा प्राप्त कर अपनी आर्थिक स्थिति को सुचारू रूप से चलाने हेतु मुख्यमंत्री कमलनाथ के नाम कलेक्ट्रेट को आवेदन दिया गया, जिस पर ग्रामीणों ने गुहार लगाई कि उन्हें जल्द से जल्द शासकीय भूमिका का पट्टा दिलाएं एवं वे अपने घर को तौर तरीके से बना सके, वे जीवन यापन कर सके। सिंगोड़ी से सिराज कादरी की रिपोर्ट।